आप जिन्दगी में चाहे कुछ भी करो होसला जरूर रखो क्योंकि अगर होसला नहीं रखोगे तो जिन्दगी आपको बेमतलब सी लगने लगेगी हमें जिन्दगी के हर मुकाम पर होसलों की जरूरत होती है ना सिर्फ समाज से लड़ने के लिए बलकि अपने अंदर की बुरी आतों से लड़ने के लिए भी होसलों की जरूरत होती है जिन्दगी का दूसरा नाम है मुश्किल और अगर तुम अपनी मुश्किलों से अपनी मुसीबतों से लड़ना नहीं सीखा तो जिन्दगी जीना बहुत मुश्किल हो जाएगा सक्सेफ का रास्ता आसान नहीं है दोस्तों इसमें मेहनत और लगन करनी पड़ती है हार और गलतिया सब को मिलती है जिन्दगी में लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि तुम ठक कर बैठ जाओ आपको अपना गोल हमेशा याद रखना होगा हार मान जाने से कुछ मी हासिल नहीं होगा लेकिन अगर आप लागातार अपने लच्च को पाने के लिए सजग हो और कड़ी महलत कर रहे हो तो अपना गोल निश्ची तुरूप से एक ना एक दिन पाहिल होगे चलते रहो बस रुपना नहीं है लेंदगी जीने के दो तरीकी होते पहला जो पसंद है उसे हासिल करना सीख लो और दूसरा जो हासिल है उसे पसंद करना सीख लो तू रख यकीन बस अपने इरादों पर तेरी हार तेरे होसले के तो तड़ी नहीं हो रोकर मुस्कुराने का मजा ही कुछ और है जिन्दगी में कुछ खोकर पाने का ही मजा कुछ और है जिन्दगी में हार जीत तो लगी ही रहती है लेकिन हार की जीतने का मज़ा ही कुछ हो रहे क्यों डरें की जिन्दगी में क्या होगा हर वक्त क्यों सोचे की जिन्दगी में क्या होगा बढ़ते रहो बस अपने मंजलों की ओर हमें कुछ मिले या ना मिले तजरूर बातों नया होगा बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त बदलना सीखलो मजबूरियों को मत को सो हर हाल में चलना सीखलो मत सोचो की तेरा सपना क्यों पूरा नहीं होता हिमत वालों का इरादा कभी अधूरा नहीं होता जिस इसान के करम अच्छे होते हैं उसकी जीवन में कभी अन्धेरा नहीं होता